गुड मॉर्निंग एवरीवन, गुड मॉर्निंग। ऐसी सुबह होती है परिंदों को देख, इनकी खूबसूरत आवाज़ से। ये भी अपनी एक ज़िंदगी का हिस्सा है। हमारी जान है, हमारा सोना बेटा है। कितने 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 जा रहा है बेटा है? तो सुबह होती है पराठों के साथ। मैं जा रहा हूँ अभी ग्रोसरी पे, उधर से लेके आऊँगा 4 अंडे। ते बाबे आए ने 2 धीरम और बकाला ग्रोसरी भी कहते हैं, जिवें अपनी पंजाबी दुकान च कहते वो दुकान है। दुकान भैया 2 दिरहम का अंडा। छोई साहब आप ले लेने 2 दिरहम दे 4 अंडे। कैसा व्यू है क्या है बाबे? अपने दरवाजे का लोग तैयार रह गया अपना एक्सेस। अब लोग तुबला डोर क्लोजिंग। वीडियो स्पेशल मेरे चाचे जग्गी वास्ते। चाचा जग्गी वे अगले ने इतने भी चंगे VIP कबूतर रखे ने। ते ए पराठा बना रहा है मैं माजद साहब ताड़े वास्ते, स्पेशल ताड़े वास्ते। ते अपनी जान हैगी एक विक्रम साहब, ए ताड़े वास्ते मैं अंडे भी ऑलरेडी लिया के रखे ने 4। फ्राई पैन को घुमा के जरा इहदे च मारांगे अंडा। है अंडा अपना ते ए अपना दूसरा पराठा ते अंडा अपना हो रहा तैयार। ओडी ले सजना ते मित्रा, चुक अंडा ते पराठा चल। ते बाबा अपना नाश्ता हो गया रेडी। अंडा गोश्त पराठा। बाकी वीडियो तुहानू किदां लगी, लाइक सब्सक्राइब एक चंगा जा कॉमेंट कर देना। मिलते हैं फिर। सलाम, बाय, सत श्री अकाल।